방귀 구멍에 올까 토피 띠까게 거글러가게 엿나 걸을 절하게 사시타시게 갈세다 가닥 띠깔랄까 스타일 내라니까 스타일 내라니. Welcome to my YouTube channel. My name is Ashan Sethi, and if you're watching me for the very first time, I would love it if you hit the subscribe button right now. Red color का button है, दबा दो, घंटी दिख रही है तो बजा दो, so that we can get connected and you don't miss any video from my side. You know what this video is all about? Yes, this is a trailer reaction video, and we are reacting to the trailer of Mary Poppins Returns. Returns. When you hear a word, when you read a word return, that means she is returning, right? तो इसका मतलब इसका कोई पहले भी एक पार्ट हो सकता है कि इसका पहले भी कोई एक पार्ट हो. और मैंने इसके बारे में सर्च किया तो Mary Poppins was a movie which came in 1964 which was produced by this Walt Disney, मतलब Disney जो कंपनी है. So this came in 1964 and this was a musical movie. Right, जितना मेरी नॉलेज मैं बता पा रहा हूँ, होप आई माइट बी रॉन्ग, सो यू कैन करेक्ट मी इन द कमेंट सेक्शन. सो Mary Poppins, यस, एंड द मूवी Mary Poppins Return इज एन अपकमिंग अमेरिकन म्यूजिकल फैंटेसी फिल्म डायरेक्टेड बाय रॉब मार्शल विद अ स्क्रीन प्ले बाय डेविड मैगी. ओके, सो दिस इज प्रोडक्शन कंपनी सेम वर्ल्ड डिज्नी पिक्चर्स. एंड 1964 में जब आई थी Mary Poppins थी, वो भी लाइक इट वॉज अ म्यूजिकल मूवी. आई हैव नॉट वॉच दैट मूवी. इफ यू हैव वॉच दैट मूवी, यू कैन टेल अबाउट दैट मूवी इन द कॉमेंट सेक्शन. फील फ्री टू कॉमेंट. इट्स फ्री टू कॉमेंट. या ओके, दिस इज अ डिज्नी, लाइक फ्रॉम द वर्ल्ड डिज्नी, सो दिस माइट बी समथिंग विच लाइक थोड़ा यू नो एक फेरी टेल, फॉर एग्जाम्पल फेरी टेल जैसा वैसा कुछ होगा. और म्यूजिकल type movie, right? It is a musical fantasy film. Fantasy film is मतलब होता है जैसे fantasy world होता है, जैसे Naughty का था, तो वैसा ही कुछ एक इसमें fantasy world होगा. और वैसा ही इसमें fantasy world होगा और musical kind of movie होगी. So without taking much time, let's watch the trailer of Mary Poppins Returns. Let's go. Disney. I honestly can't remember why we kept most of this stuff to begin with. Don't you remember that kite? We used to love flying that with mother and father. Those days are long behind me. That's a sun, I believe. No. She's Mary Poppins. Mary Poppins? Yeah. You came back. You seem hardly to have aged at all. Really? One never discusses a woman's age, Michael. Would have hoped I taught you better. Say rather. Whoa, this Christmas. Okay, it's coming the Christmas. What brings you here after all this time? Same thing that brought me the first time. I've come to look after the bank's children. Us? Oh yes, you too. We're about to lose our home. Everything's fallen to pieces since your mother. Just remember. I miss mother. Nothing's gone forever, only out. She's Mary Poppins. Yeah. The magic always returns. It's good that you come along when you did, Mary Poppins. Stuff and nonsense. Fantasy world. What it's like to be a child. Oh, oh, oh. Everything is possible, even the impossible. Yes, every impossible thing is possible. Here we go. Whoa. Mary Poppins Return, the story continues December 19. Okay, cool, yeah.
दिस वॉज अ कूल थ्रिलर. आई मीन मैरी पॉपिंस एक लेडी है जो कि एक जादूगरनी है, वो रिटर्न हो रही हैं, और एक फैमिली है, एक और फैमिली है, किसी एक फैमिली में मम्मी पता नहीं कहीं चली गई है, फिर वो थोड़े सैड होते हैं, और उसके बाद शी वो फिर अपने जादू से मतलब एक फैंटेसी वर्ल्ड में ले जाती हैं, मतलब उनको मज़े दिलाती हैं, राइट. और दिस मूवी रिमाइंड्स मी ऑफ अ मूवी जिसमें रानी मुखर्जी थी, उसमें सैफ अली खान था, अमीषा पटेल थी, और उसके सैफ अली खान के 3 बच्चे थे. रानी मुखर्जी आती है, उसको जादू वादू कुछ आता है, मुझे मूवी का नाम याद नहीं आ रहा है, पर थोड़ा बहुत मुझे उसकी याद आ गई, क्योंकि वो भी ऐसी आती है. मैंने मूवी वो देखी नहीं है, थोड़ा बहुत देखा उसके मतलब लाइक क्या बोलते हैं उसे, बिट्स एंड मतलब छोटा छोटा देखा है मैंने, थोड़े थोड़े सीन देखे हैं उससे जब टीवी पे वो आ रही थी. सो दिस वॉज अ कूल ट्रेलर, और इट हैज़ अ फैंटेसी वर्ल्ड इन द मूवी इन द ट्रेलर टू. तो यू नो एक फैंटेसी वर्ल्ड में जाते हैं, वो मज़े मज़े करते हैं, और उसके बाद यू नो लाइक आई एम नॉट एबल टू गेट टू द स्टोरी कि क्या स्टोरी हो सकती है. मतलब स्टोरी क्या मतलब, इट्स गोना बी एंटरटेनिंग मूवी जिसमें हमें कुछ जादू देखने को मिलेगा, यू नो, और फैंटेसी वर्ल्ड देखने को मिलेगा. सो जो बच्चे लोग हैं उनको तो ऐसी मूवीज़ अच्छी लगती हैं, जैसे मुझे भी इस टाइप की मूवीज़ पहले अच्छी लगती थी. सो इट्स अ गुड कूल मूवी. आई गिव अ थम्स अप टू दिस ट्रेलर. आई लाइक कुछ बेकार तो मुझे लगा नहीं इसमें. एक क्या होता है ना, हॉलीवुड मूवी होती है तो अफेक्ट्स बढ़िया रहते हैं, वो जिस तरीके से आई यू नो, और जिस तरीके से वो चीज़ें बदल रहे हैं, लाइक वो पॉट घूम रहा है और उसके बाद वो एकदम से वो बन जाता है, बड़ी सी कुछ चीज़ बन जाती है, और वो यही चीज़ अगर बॉलीवुड में बने तो ऐसी नहीं बन पाती है. सो हॉलीवुड इज़ समवेयर यू नो डूइंग दिस टाइप ऑफ थिंग्स वेरी नाइसली. सो इट्स गुड टू वॉच दिस काइंड ऑफ मूवीज़, हॉलीवुड मूवीज़. इस तरह की जो मूवीज़ होती हैं बहुत मज़ा आता है देखने में. एक होता है कि चाइल्ड वापस आ जाता है, मतलब ऐसा होता है कि बचपन में चले गए हैं दोबारा से. तो जब मुझे मन करेगा बचपन में दोबारा से वापस जाने का, और ये मूवीज़ तब तक रिलीज़ हो चुकी होगी, सो आई एम गोना वॉच दिस मूवी. लाइक आई सेड, आई गिव अ थम्स अप टू दिस ट्रेलर. आप बताओ आपको ये ट्रेलर कैसा लगा, नीचे कमेंट सेक्शन में बताओ अपने रिव्यूज दो. और इफ़ यू लाइक दिस वीडियो प्लीज़ गिव अ थम्स अप एंड शेयर दिस वीडियो विद योर फ्रेंड. शेयर द थिंग दैट ईशान सेठी इज़ रिएक्टिंग टू द ट्रेलर्स. शेयर दिस थिंग विद योर फ्रेंड्स एंड लेट देम डिसाइड दैट दे वांट टू बी सब्सक्राइब टू माय चैनल और नॉट, राइट. सो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग ईशान सेठी, एंड आई विल मीट यू अगेन सून. I don't know when, but yes, soon I'm gonna meet you again. तो बस तब तक हंसते रहो, मुस्कुराते रहो, खुश रहो, और एक चीज़ और बोलता हूँ ना, do something productive.